हेलो गाइस, तो आप लोग कैसे हैं। आज मैं एक पंखा को फिर से रिपेयर करने आया हूँ, चेक करने आया हूँ। तो दोस्त, अगर हमारा यूट्यूब चैनल में अगर नया है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो देखिए, ये पंखा मैं ओपन कर लिया हूँ। पंखा में कितना फ़ायदा है, जो रिपेयर करता है, बनाता है, वही जानता है। मतलब समझिए, पंखा में 1 रुपया का खर्चा नहीं है, 1 रुपया का नहीं खर्चा है, और फिर भी आपको 400, 300, 500 रुपया ले लेता है मिस्त्री, क्योंकि उसके पास हुनर है, इसलिए लेता है। तो कोई भी दुकान पे आप जाते होंगे तो अगर पंखा देते हैं कि मोटर देते हैं कि कुछ भी देते हैं, मिस्त्री देते हैं, कुछ भी देते हैं, तो वो बोलता है आज नहीं होगा, कल होगा। कल नहीं होगा तो अगर होगा तो शाम में ले जाओ, 1 घंटा में ले जाओ, 2 घंटा में ले जाओ, ऐसा बोलता है। अगर जो आप उसी पंखा को कि मिक्सी को कि कोई बोर्ड को, कोई भी चीज़ को अगर सीखते हैं तो आप लोग ये मेरा वीडियो पूरा देखना, क्योंकि देखिए, ये पंखा दिया है रिपेयर करने के लिए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम इतना ही हो जाता है, कोई कहता है जो साउंड आने लगा, मतलब आवाज़ आ रहा है पंखा में से, ऐसा कुछ कहता है। तो इसलिए उसका भी एक तरीका है। जैसा पंखा चलते चलते रुक गया तो उसको भी आप खोल के भी चेक करके भी आप ठीक कर सकते हैं, घर बैठे ठीक कर सकते हैं, 400-500 रुपया बचा सकते हैं। तो आपको ये सामान सब लेकिन लेना पड़ेगा, तभी होगा, क्योंकि सामान नहीं रहेगा, औजार नहीं रहेगा, तो आप पंखा में अगर अलग तरीका का करते हैं तो वो मतलब दिक्कत आ जाएगा। जैसा कुछ भी हो गया तो उसमें दिक्कत आ जाता है, क्योंकि पंखा खुलेगा नहीं, बॉडी टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, चोट मारोगे तो टूट भी सकता है। तो इसलिए जो कोई भी चीज़ करने के लिए औजार रहना चाहिए। औजार अगर रहेगा तो सब कुछ कर सकते हैं। तो इसमें कोई चीज़ नहीं है, आप यूट्यूब पर भी देखते देखते आप सही भी कर सकते हैं। इतना डर लगता रहेगा, अगर सब कुछ जोड़ दिया, करंट में लगाएंगे तो शॉर्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो शॉर्ट वगैरह कुछ नहीं होता है। अगर जो डायरेक्ट जोड़ेंगे, कुछ भी करेंगे, तो वो थोड़ा चिंगारी आएगा और वो कुछ भी नहीं आएगा। डायरेक्ट जोड़ेंगे, अगर कैपेसिटर के साथ, कोई भी चीज़ के साथ अगर जोड़ के करते हैं तो कुछ भी नहीं होगा। कुछ उल्टा भी लगा दिए तो कुछ भी नहीं होगा, लेकिन चलेगा नहीं। लेकिन उल्टा लगा दीजिएगा तो नहीं चलेगा पंखा, लेकिन कुछ होगा नहीं। तो इसीलिए दोस्त, हम ये वीडियो बनाने का मकसद था, जो अगर मिस्त्री के पास जाके 400-500 रुपया दे के आते हैं, उससे अच्छा है जो एक बार क्यों नहीं चेक करें। अगर जैसा